Fine, sir. Yeah. So, ma'am, by the way, there are some students saying that this was taught in the last lecture. Means I had a word with Dikshit sir today, so he told me that this chapter has to be discussed. No, but did this happen the last time as well? Last time, yes, sir, but I don't know. Is the batch the same or what? Yeah, the batch is the same, ma'am. Okay, sir, then I'll share another screen then. Means I have another, but I don't have the PowerPoint presentation, then we'll have to do it from the textbook. Can you just please call Dikshit sir once and just discuss with him? Yeah, sure, sir. Just give me a minute. You remember okay? Doing this lesson the last time? Because I think I do. Yes, sir. Yeah, sir, for sure. Yeah, just speak with him once and let me know. Yeah, sir. Okay, so guys, we were discussing about the internal challenges what India faces after 1947. So whatever your doubts are, you can post it in the chat box. We'll for sure have a discussion over the time. Fine. So the very first issue which India has faced after 1947 was about the state of Punjab. When we talk about Punjab, so students initially talking, when Punjab as a state was a part of India, 1947 mein jab India ko azadi milti hai, to Punjab ye ek bahut bada territory tha, aur ye Punjab ko do hisson mein divide karke, ek hissa India ko milta hai, aur dusra hissa jo tha, wo Pakistan ko mila. Fine. So India at that time, apart from Indian National Congress, it had various other political parties in India. So we had one such political party of India, and that was called as Akali Dal. So Akali Dal naam ka ye jo political party tha was very much famous in Punjab. Now we see that this Akali Dal political party, it then met in the year 1973. Ma'am, we can just see the first slide. Okay, can you guys see the screen properly now? Yeah. Okay. So, talking about Akali Dal political party, Akali Dal political party ye jo tha ye 1973 mein milta hai. 1973 mein jab ye Akali Dal naam ka ye political party milta hai, it meets at Anandpur Sahib. Anandpur Sahib mein Akali Dal political party ek decision pass kar. Can't hear you, ma'am. Can't hear you, ma'am. Sir, are you there online? Yes, ma'am, I am. Okay, sir, I am just connecting it to my cell phone because I guess there is some Wi-Fi issue. Yes, ma'am. Okay.
Is this visible now? Yes. Okay. So Akali Dal, this political party, we see that finally after taking Anandpur Sahib resolution, after making a decision in the year 1973, Akali Dal, ye political party chahta hai ki Punjab ke aaju baaju mein jitne bhi aane wale states hai. Here you can see the map of Punjab. And besides Punjab, you can see Jammu and Kashmir, you can see Himachal Pradesh, you can see Chandigarh, and you can see Rajasthan and Haryana. ये states जो है ये पंजाब के आजू बाजू में आते हैं. तो ये जितने भी states पंजाब के आजू बाजू में आते हैं, ये states में जो areas में पंजाबी भाषा बोली जाती है वो areas को पंजाब में include करने का aim है, मकसद है ये political party का. तो अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी ये चाहता है कि पंजाब में आजू बाजू में आने वाले जितने भी स्टेट्स हैं जहां पे पंजाबी भाषा बोली जाती है वो स्टेट्स में, वो सारे स्टेट्स जो है वो पंजाब का हिस्सा बन जाए. एस्पेशली जो पूरा का पूरा जो चंडीगढ़ का स्टेट है, द एंटायर स्टेट ऑफ चंडीगढ़, इट स्पीक्स पंजाबी लैंग्वेज, सो द एंटायर स्टेट ऑफ चंडीगढ़ शुड बिकम अ पार्ट ऑफ पंजाब. This was the very first demand that Akali Dal political party is trying to place in front of the government. Iske alawa, we see that Akali Dal political party, it says that Punjab should be given an autonomous status in India. Iska matlab ye hai ki Punjab bhale India ka hissa ho, Punjab bhale India ka ek state ho, lekin ye Punjab jo hai, isko ek autonomous status dena chahiye, jahan pe India ki sarkar पंजाब में होने वाले काम धाम में ज्यादा इंटरफियर ना करे. देयर शुड बी मिनिमल इंटरफियरेंस ऑफ द इंडियन गवर्नमेंट इन द फंक्शनिंग ऑफ द स्टेट ऑफ पंजाब. दिस इज व्हाट अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी इज ट्राइंग टू डिमांड फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. सो वी फाइनली सी दैट इन द ईयर 1977 अकाली दल, ये पॉलिटिकल पार्टी, पंजाब के इलेक्शंस को जीत जाता है. और अभी पंजाब ये स्टेट को चलाने का काम अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी करेगा. बट दिस अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी, इट बिकम्स वेरी डिमांडिंग डे बाय डे. इलेक्शंस जीत जाने के बाद अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी ये बोलता है कि जो इंदस रिवर पास होती है, ओके, हिमाचल प्रदेश को, फिर उसके बाद पंजाब को, चंडीगढ़ को, तो ये जो इंदस रिवर पास होती है ये सारे रीजन्स को, इस नदी का पानी सबसे ज्यादा पंजाब को मिलना चाहिए और दूसरे स्टेट्स को नहीं. सो दिस वाज अ वेरी यू नो हाइपर एम्बिशियस डिमांड व्हिच वाज बीन आस्क्ड बाय द अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी, दैट दे वांटेड मैक्सिमम शेयर ऑफ वाटर, ऑफ द रिवर वाटर, टू बी गिवन टू पंजाब. सो दिस इज एब्सोल्युटली स्टूपिड. रिसोर्सेज आर सपोज टू बी इक्वली डिवाइडेड अमंगस्ट द वेरियस स्टेट्स. पंजाब में हम देखते हैं कि अमृतसर नाम का ये एक श्राइन, अमृतसर नाम का प्लेस आता है जहाँ पे गोल्डन टेम्पल, ये श्राइन है. सो टॉकिंग अबाउट गोल्डन टेम्पल, वी सी दैट इट इज अ प्लेस, इट्स अ होली प्लेस फॉर ऑल द सिख पॉपुलेशन इन इंडिया. सो हियर वी सी दैट अमृतसर शुड बी अनाउंस्ड एज द होली सिटी ऑफ इंडिया is one of the demands which is again been placed by Akali Dal, you know, political party. हम देखते हैं कि हम इंडिया में सारे religions को एक समान status देते हैं. We give equal status. India is a secular nation. We give equal status to all the religions inside the country. तो यहाँ पे ये बोला गया है कि अमृतसर को इंडिया का holy city बनाया जाए. तो हम लोग अमृतसर को इंडिया का holy city नहीं बना सकते. इंडिया में ऐसे बहुत सारे दूसरे स्टेट्स है, ऐसे बहुत सारे दूसरे सिटीज है, जैसे वृंदावन है, जैसे मथुरा है, जिसको हम इंडिया का होली सिटी अनाउंस कर सकते हैं. बट वी डोंट डू दैट बिकॉज देन वी विल गिव इम्पोर्टेंस टू ओनली वन रिलीजन. इन इंडिया वी गिव इक्वल स्टेटस टू ऑल द रिलीजन्स. ओके, उसके बाद अकाली दल, ये पोलिटिकल पार्टी, बोलता है कि पंजाब को इंडिया से अलग कर दिया जाए. Means Punjab should be announced as a separate country within an India. अगर इंडिया से पंजाब अलग होना चाहता है तो अकाली दल ने ये बोला कि पंजाब आज के बाद इंडिया का हिस्सा नहीं रहेगा और पंजाब आज के बाद खालिस्तान के नाम से जाना जाएगा, that is the land of Khalsa, okay, which will have a dominions of the Sikh people.
अभी ये जो डिमांड अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी ने की थी वो टाइम पे, तो वो टाइम पे अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी का जो लीडर था, हिज नेम वाज संत हरचरण सिंह लोंगोवाल. सो नाउ दिस लीडर ऑफ अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी, ही सेज दैट लेट पंजाब गेट सेपरेटेड फ्रॉम इंडिया एंड मोर देन दैट पंजाब शुड बी अनाउंस्ड एज अ डिफरेंट कंट्री ऑफ खालिस्तान. इसके बाद हम देखते हैं कि खालिस्तान का डिमांड होने लगता है हर जगह पे. So throughout Punjab, now the people, the Sikh people, they were demanding for Khalistan. He is Sant Harcharan Singh Longowal, as you can see. Okay, ye Golden Temple mein baitha tha. Golden Temple se wo apni sari terrorist activities karwa raha tha. Iska ek sabse best supporter, ye jo insaan yahan pe hai, Sant Harcharan Singh Longowal, iska sabse best companion jo tha, iska sabse best colleague jo tha, जो उसको बहुत ही ज्यादा सपोर्ट कर रहा था, हिज नेम वॉज संत जर्नल सिंह भिंद्रांवाले. सो संत जर्नल सिंह भिंद्रांवाले, ही वॉज एक्चुअली सपोर्टिंग फॉर अ सेपरेट कंट्री ऑफ खालिस्तान. अभी इसको भी फॉलो करने वाले बहुत सारे दूसरे टेररिस्ट थे, बहुत ही सारे दूसरे उसके फॉलोअर्स थे, जिन्होंने पूरे पंजाब में टेररिस्ट एक्टिविटीज शुरू कर दी थी. Especially if you go to see the Golden Temple, besides the Golden Temples, there were barricades which had been erected. और वहाँ पे ये सारे जितने भी अकाली दल political party के followers थे, ये अपने हथियार लेके बैठे थे. In fact, संत जर्नल सिंह भिंद्रांवाले जो ये सारी activities करवा रहा है, उस पे ये आरोप लगाया गया था. He was being accused of the charges of murdering a newspaper editor whose name was Lala Jagat Narayan. ठीक है, तो उस पे ये इल्जाम लगाया गया था कि उसने एक न्यूज़पेपर एडिटर को इसको मार दिया है. फाइन, फाइनली हम देखते हैं कि इंडिया की सरकार ने वो टाइम पे एक बहुत ही स्ट्रिक्ट डिसीजन लिया. उन्होंने बोला कि पंजाब ये पूरे स्टेट में एक इमरजेंसी अनाउंस कर दिया जाए, एक प्रेसिडेंस रूल अनाउंस कर दिया जाए इन द ईयर 1983. इंदिरा गांधी वो टाइम की प्राइम मिनिस्टर थी. एक पंजाब में इमरजेंसी अनाउंस कर देने के बाद हम देखते हैं कि अकल तख्त, ये एक प्लेस है, एक बिल्डिंग है जो गोल्डन टेंपल के अंदर आता है. तो अकल तख्त में हम देखते हैं कि भिंद्रांवाले वो अंदर ही बैठे थे जो ये सारा टेररिस्ट एक्टिविटीज करवा रहे हैं. इंदिरा गांधी ने हमारी इंडियन नेशनल आर्मी को वहां पे भेज दिया. भेजने के बाद हम देखते हैं कि भिंद्रांवाले का अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी अपने टेररिस्ट के साथ गोल्डन टेंपल पे अड़ा हुआ है, और दूसरी बाजू इंडिया का इंडियन नेशनल आर्मी जो था वो गया था इंदिरा गांधी के कहने पे. दोनों के बीच में बहुत लड़ाई होती है एंड फाइनली वी सी दैट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विंस, आर आर्मी विंस. दिस एंटायर ऑपरेशन विच हैड बीन कंडक्टेड, ये जो पूरा ये चीज हुआ था, इसको ऑपरेशन ब्लू स्टार के नाम से जाना जाता है. दिस एंटायर ऑपरेशन अगेंस्ट द टेररिस्ट एट द गोल्डन टेंपल व्हिच हैड बीन कंडक्टेड, इट हैड बीन कंडक्टेड अंडर द सुपरविजन ऑफ मेजर जनरल कुलदीप सिंह बरार. ये हमारी आर्मी के ये एक मेजर थे, ये एक जनरल थे, जिन्होंने ये पूरी के पूरी जो ऑपरेशन ब्लू स्टार थी उसको उन्होंने शुरू करवाया था. एंड फाइनली वी सी दैट दे एक्चुअली won the entire operation and all this had been put to an end by 6th of June 1984. Uske baad military force ne bahut kadi nazar rakhi thi Punjab ke upar, and General Singh Bhindranwale, he was finally killed over here at the Golden Temple. As you can see his pictures, the Golden Temple mein General Singh Bhindranwale, ye jo Khalistan ki demand kar rahe the, jinhone sari terrorist activities shuru karwa ke rakhi thi, all thankfulness to our Indian army that finally we won under the operation blue star and we had put this situation to an end. Iske baad ek aur operation hota hai and that is called as the operation black thunder, in order to bring about a peace in entire Punjab. Okay, so here we see that finally the democracy had been established back again in Punjab and it was being brought to peace. So that's all about Punjab, the issue which India had faced after 1947. Next, we shall discuss the issues concerning to the northeastern part of India. Abhi hum India ke northeast part ki finally hum log discussion karenge. Fine.
So, talking about the northeastern part of India, if you see the northeastern part of India, we have eight famous states of northeast India. It's Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura. ये इंडिया के नॉर्थ ईस्ट के कुछ बहुत ही फेमस स्टेट्स है. ओके, सो टॉकिंग अबाउट नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, इफ यू कैन सी प्रॉपरली ओवर हियर, तो इंडिया का नॉर्थ ईस्ट जो है, इंडिया का जो सबसे बड़ा मेन लैंडमास है, उससे इंडिया का ये जो नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा है, दिस पार्ट ऑफ इंडिया. ओके, इफ यू लुक इनटू योर टेक्स्ट बुक्स, इफ यू लुक एट द एंड ऑफ योर चैप्टर, यू कैन सी द मैप ऑफ इंडिया वेरी वेल ओवर देयर, द पॉलिटिकल मैप ऑफ इंडिया वेरी नाइसली. सो ये जो इंडिया का नॉर्थ ईस्ट है, वो खाली इतने जमीन के टुकड़े से वो अलग है. अगर इंडिया के हाथ से ये सिक्किम नाम का स्टेट अगर चला जाए, और अगर इंडिया का इतना जमीन का टुकड़ा अगर कोई इंडिया से ले ले, तो इंडिया का पूरा नॉर्थ ईस्ट जो है वो इंडिया से अलग हो जाएगा, विच इज एब्सोल्यूटली वेरी थ्रेटनिंग फॉर अस इंडियंस. ओके, और हम देखते हैं कि इंडिया का नॉर्थ ईस्ट जो है वो बहुत सारी इंटरनेशनल बॉर्डर्स से कनेक्टेड है. फॉर एग्जाम्पल, टॉकिंग अबाउट इंडियाज नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट, तो इंडिया का नॉर्थ ईस्ट जो है वो कौन सी कंट्रीज से घिरा हुआ है? इफ यू सी, यहाँ पे भूटान आएगा, यहाँ पे नेपाल आएगा, इसके ऊपर चाइना आएगा, और यहाँ पे इसके ऊपर चाइना आएगा, यहाँ पे म्यांमार आएगा, आगे थाईलैंड आएगा, इधर वेस्ट बंगाल आएगा, सॉरी इधर बांग्लादेश आएगा. सो वी सी दैट देर आर सो मेनी कंट्रीज विच सराउंड दिस नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया. तो इंडिया का जो नॉर्थ ईस्ट है, उसकी बहुत सारी इंटरनेशनल बाउंड्रीज है, और अगर हम दूसरे कंट्रीज के साथ फ्रेंडली रिलेशन मेंटेन करके नहीं रखते हैं, तो फॉर श्योर ये बाउंड्री इश्यूज बहुत ही ज्यादा आगे जाके बढ़ जाएंगे. फॉर एग्जाम्पल, ऑलरेडी वी हैव अ बाउंड्री इशू विथ चाइना, एंड वी ऑल्सो हैव अ बाउंड्री इशू विथ नेपाल. इंडियाज नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, दे हैव अ वेरी डिफरेंट एथनिसिटी, दे हैव अ वेरी डिफरेंट कल्चर, they have very different languages from the rest of the part of India. That is why our very first Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru, he gave some special status to these northeastern states. In fact, we should thank Pandit Jawaharlal Nehru that in the year 1954, unhone ek organization shuru kiya, which we call it as the Northeast Frontier Agency. ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो एक सेपरेट डिपार्टमेंट शुरू किया था, जिसका नाम है NEFA, दैट इज नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, ये इंडिया के नॉर्थ ईस्ट के जो आठ स्टेट्स है उसकी देखभाल करते हैं. ओके, वी सी दैट फॉर ऑल द साइनो इंडिया बॉर्डर्स, इंडिया और चाइना जो बॉर्डर्स जो है शेयर करती है, उसका देखभाल करना ये NEFA के हाथ में है. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, टॉकिंग अबाउट द रीजन ऑफ आसाम, आसाम में रहने वाले जो ट्राइबल लोग हैं, उनकी तरफ भी देखभाल करने का काम ये NEFA करता है. सो हियर यू कैन सी इंडियाज मैप वेरी वेल. यू कैन जस्ट सी द स्टेट ऑफ सिक्किम, यहाँ पे सिक्किम स्टेट दिख रहा है. सिक्किम स्टेट को तुम देखो तो ऊपर चाइना है, बाजू में देखो यहाँ पे राइट पे तो भूटान है, लेफ्ट में देखोगे तो नेपाल है. अरुणाचल प्रदेश को देखोगे, इट शेयर्स इट्स बॉर्डर्स विद चाइना. यू कैन सी बांग्लादेश शेयरिंग इट्स बॉर्डर्स विद अदर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया. यू कैन सी म्यांमार कंप्लीटली शेयरिंग इट्स बॉर्डर्स विद ऑल द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया. सो इंडिया ऑन इट्स नॉर्थ ईस्टर्न एंड इज सराउंडेड बाई वेरियस कंट्रीज. सो द सिचुएशन इज वेरी वार्नरेबल ओवर देयर, एस्पेशली Talking about India as a country, we see that it in its constitution, India ने अपने संविधान में, अपनी law book में एक special schedule को रखा है, which is schedule number 6, which gives some special provisions. वो कुछ special कानून उसके अंदर है जो ये north eastern states की protection के लिए बनाए गए हैं. In fact, जो India के cabinet ministers हैं, वो कैबिनेट मिनिस्टर्स में से एक मिनिस्ट्री ऐसा है जो सिर्फ एक्सटर्नल अफेयर्स के साथ डील करता है, इंडिया के इंटरनेशनल इश्यूज के साथ डिस्कस करता है. ओके, सो
the Ministry of External Affairs of India, which is one of the departments of our Indian government at the union level, it specially looks after these northeastern states. So we had one law which India had passed again, that is called as the Northeastern Council Act of 1971. ये कानून के तहत इंडिया की जो ये आठ स्टेट्स है इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में, ओके, इट लुक्स आफ्टर वेरियस इकोनॉमिक इश्यूज, द सोशल इश्यूज, इंटरस्टेट ट्रांसपोर्ट सिस्टम, इलेक्ट्रिसिटी, फ्लड कंट्रोल, ये सारे इश्यूज के रिलेटेड ये लोग बात करते हैं, फिर ये लोग उसको प्रोटेक्शन देते हैं, इंडिया की एक्सटर्नल मिनिस्ट्री एंड द 1971 लॉ व्हिच हैड बीन पास्ड बाय देम. ओके, Bhutan is not at all disturbing as China. In fact, China disturbs Bhutan more. Okay, so there was one of the questions which had been asked in the chat box by Niharika. Fine. So we'll continue ahead. The northeastern states bahut sare hai, Mizoram hai, Assam hai, Nagaland hai. To ye alag alag states kaise bane, kya problems aaye udhar, us sab cheezon ke bare mein hum yahan pe baat karenge. So we'll first begin with the issues of Mizoram. कि कैसे मिजोरम नाम का एक स्टेट बना और स्टेट कैसे बना, उसमें क्या प्रॉब्लम्स आए, वी आर गोना अंडरस्टैंड दैट पार्ट इनटू मोर डिटेल्स. सो जस्ट हैव अ लुक एट दिस वन नाउ. टॉकिंग अबाउट मिजोरम, अगर मैं मिजोरम की बात करूं तो मिजोरम के एरिया, पहले मिजोरम नाम का पहले तो सबसे कोई स्टेट था ही नहीं. देयर वाज नो सच स्टेट कॉल्ड एज मिजोरम इन इंडिया प्रीवियसली. ठीक है, तो इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में लुशाई हिल्स आते थे, हिमालयन माउंटेन रेंजेस के फुट हिल्स पे ये हिली रीजन है जिसको लुशाई हिल्स बोला गया है. लुशाई हिल्स में रहने वाले जो ट्राइबल लोग थे इनको मिजो ट्राइब के नाम से जाना जाता था. तो मिजो नाम का एक ट्राइबल ग्रुप रहता था लुशाई हिल्स के आजू बाजू में. ओके, ये ट्राइबल ग्रुप को इम्पोर्टेंस देने के लिए, ये ट्राइब इंडिया से एक्सटिंक्ट ना हो जाए, इसलिए हम देखते हैं कि ये मिजो लोगों को कुछ एक ऑटोनॉमस स्टेटस दिया था इंडिया की सरकार ने. इंडिया की सरकार ने इन ट्राइबल लोगों को बोला, मिजो ट्राइब को बोला कि तुम अपना काम धाम खुद संभाल सकते हो, इंडिया की सरकार तुम लोगों में ज्यादा दखल नहीं देगी. लेकिन इसके बाद ये हुआ कि इंडिया की सरकार ने फाइनली इन लोगों के लिए स्टेट रिकॉग्नाइजेशन कमीशन नाम का एक टीम बनाया इन द ईयर 1954. तो 1954 में इंडिया की सरकार ने इनके लिए एक स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसका नाम है स्टेट रिकॉग्नाइजेशन कमीशन. ओके, और ये जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था ये 1954 में बनाया गया था. ये ऑर्गेनाइजेशन के तहत मिजो, ये जो ट्राइब था जो लुशाई हिल्स के आजू बाजू में रहता था, उनको एक अच्छे से उनकी देखभाल की गई थी, उनके लिए एक ऑटोनॉमस स्टेटस दिया गया था और इंडिया की सरकार ने बोला कि हम तुम लोगों में कोई दखल नहीं देंगे. तो ये मिजो ट्राइब और भी ज्यादा डिमांडिंग हो जाता है और बोलता है कि हम जो इलाके में रहते हैं, ये इलाके को, ये प्रोविंस को मिजो प्रोविंस की तरह अनाउंस किया जाए और यहाँ पे इंडिया की सरकार का कम से कम दखल अंदाजी हो. सो द मिजो ट्राइब वांटेड अ सेपरेट मिजो प्रोविंस wherein they wanted an autonomous status, a separate status, a special status wherein the Indian government should not interfere into their region. कि वो लोग अपने रीजन में क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे उस पे इंडिया की सरकार को ज्यादा कुछ बोलना नहीं चाहिए. ऊपर से ये होता है कि ये पूरे मिजो प्रोविंस के एरिया में, ये लुशाई हिल्स के आजू बाजू के एरिया में, वहां पे सीवियर ड्राउट्स आते हैं, फोमाइंस आ जाते हैं, भूखमरा होता है. ठीक है, द फूड ग्रेन्स वर नॉट देयर एंड पीपल दे वर स्टार्विंग एंड एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम दे हैड देयर लीडर. वो टाइम पे ये मिजो ट्राइब का एक लीडर था जिसका नाम लाल डेंगा है. दिस मिजो लीडर हुज नेम इज लाल डेंगा, he is the one who helps people a lot. ये droughts के condition में जहाँ पे famines आए हुए हैं, जहाँ पे भुखमरा है, लोगों के पास खाना नहीं है, तो ये लाल डेंगा जो है ये एक organization शुरू करता है और ये मिजो लोगों की बहुत मदद करता है.
तो 1961 में उसने एक ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म किया एंड द नेम ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन वाज मिजो नेशनल फ्रंट। ये ऑर्गेनाइजेशन के तहत अभी ये लाल डेंगा जो लीडर है मिजो ट्राइब का, ये बोलता है कि मिजोरम को इंडिया से अलग कर दिया जाए और मिजोरम नाम का एक अलग कंट्री फॉर्म हो जाए और ये मिजोरम कंट्री में त्रिपुरा, मणिपुर और लुशाई हिल्स का आसपास का एरिया मिजोरम नाम के एक कंट्री में आ जाए और ये मिजो ट्राइब इंडिया से अलग हो जाएगा। ओके, फाइनली वी सी दैट वी हैड मिजो नेशनल फ्रंट, दिस पार्टी हु हैज नेगोशिएशंस विद प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी। तो प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी जब भी आती है, वो ये मिजोरम एरिया को एक सेपरेट कंट्री का स्टेटस नहीं देती है, इनफैक्ट मिजोरम को एक यूनियन टेरिटरी के तहत उसको माना जाता है। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी आते हैं और ये अनाउंस करते हैं कि आज के बाद इंडिया में एक नया स्टेट फॉर्म हो जाएगा जिसका नाम है मिजोरम, जिसको एक कंप्लीट स्टेट की तरह अनाउंस किया गया था। एक कंप्लीट स्टेट की तरह अनाउंस करने के बाद लाल डेंगा जो ये मिजो ट्राइब का लीडर था उसको मिजोरम स्टेट का पहला चीफ मिनिस्टर बनाया गया था। सो आई होप यू गाइस हैव अंडरस्टूड दैट हाउ मिजोरम एज अ स्टेट वाज फॉर्म्ड। ओके, नेक्स्ट वील कंटिन्यू विद द नेक्स्ट पार्ट एंड दैट इज अबाउट नागालैंड। सो वी शैल नाउ डिस्कस अबाउट नागालैंड। अगेन फॉर योर इंफॉर्मेशन, नागालैंड वॉज प्रीवियसली नॉट अ स्टेट। नागालैंड स्टेट कैसे बना उसके बारे में हम लोग अभी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ओके, सो देर हैज बीन अ क्वेश्चन विच हैज बीन आस्क्ड दैट व्हाट इज द डिफरेंस इन बिटवीन अ स्टेट एंड अ यूनियन टेरिटरी। स्टेट के लिए एक अलग सरकार होती है जो एक स्टेट गवर्नमेंट होती है। तो इंडिया की सरकार दो लेवल पे डिवाइडेड है, एक है यूनियन लेवल और दूसरा है स्टेट लेवल। यूनियन लेवल की सरकार पूरे कंट्री को संभालती है और इंडिया में क्योंकि हमारे पास 28 स्टेट्स है, सो वी हैव अ सेपरेट सेट ऑफ 28 स्टेट गवर्नमेंट्स विच लुक आफ्टर दी स्टेट्स। यूनियन टेरिटरीज जो इंडिया के पास है, एट प्रेजेंट इंडिया हैज 9 यूनियन टेरिटरीज। तो ये यूनियन टेरिटरीज में कोई अलग सरकार नहीं है ये यूनियन टेरिटरीज को कंट्रोल करने के लिए। इंडिया का यूनियन गवर्नमेंट ही ये यूनियन टेरिटरीज पे नजर रखता है। ओके, आई होप योर क्वेश्चन हैज बीन आंसर्ड ओवर हियर। सो वी हैव द नेक्स्ट शॉर्ट नोट ओवर हियर एंड दैट इज अबाउट नागालैंड। ओके, सो देयर इज अ क्वेश्चन बीन आस्क्ड फ्रॉम डीएन नगर। Arman has asked this question, does India use a federal system? For sure, India uses a federal system of government. Okay, getting back to your chapter, we'll now discuss about the next part and that is about Nagaland. So talking about Nagaland, it was previously not a state in India. In fact, there was a tribe called as the Naga tribe which used to reside in the northeastern part of India. This Naga tribe was a kind of a martial art tribe. These tribal people, they knew the technique of self-defense very well. तो ये जो ट्राइब रहता था इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में, ये ट्राइबल लोगों ने, उसके बाद हमने देखा कि नागा हिल्स में ये, सो दीज ट्राइबल पीपल दे यूज टू लिव ऑन द फुट हिल्स ऑफ द ईस्टर्न हिमालयस विच वी कॉल इट एज द नागा हिल्स एंड दे यूज टू शेयर देयर बॉर्डर्स विथ आसाम एंड म्यांमार। तो म्यांमार और आसाम के बीच में जो नागा हिल्स आते हैं वहां पे ये ट्राइब रहती थी। नागा ट्राइब के जितने भी एडुकेटेड यूथ थे, ऑल द नागा ट्राइब एडुकेटेड यूथ, ऑल द नागा ट्राइब पीपल, ऑल द यंगस्टर्स हु आर वेरी वेल एडुकेटेड, दे फॉर्म्ड देयर ओन ऑर्गेनाइजेशन विच केम टू बी नोन एज द नागा नेशनल काउंसिल। एज पर दिस ऑर्गेनाइजेशन वी सी that the Naga tribe, they were demanding for a separate state of Nagaland. They wanted a separate state for the Naga tribe. In fact, their leader was none other but Angami Zapu Fizo. So Angami Zapu Fizo, he was the leader of this Naga National Council who was demanding for a separate state of Nagaland. Now what happens? This tribe, the Naga tribe,
and their organization, Naga National Council, they were continuously facing some issues with Assam. So Assam Rifles, the soldiers of the Assam Rifles and the Naga tribe were continuously at a fight against each other. There were continuous skirmishes happening in between the Naga tribe and the Assam Rifles. Finally, this issue had been settled and Nagaland was announced as a separate union territory. Ek union territory ki tarah usko announce kiya. And then finally, we see that in the year 1963, December, Nagaland was being announced as a separate state in India, with Tuing Sang being a part of Nagaland then. Fine. What are skirmishes? Skirmishes are nothing else but small regional fights which happen in between the two states. Fine. I hope you guys have understood that how was the state of Nagaland being formed. Next, we will discuss about Assam. So again, for your information, there is a question being asked by Ishan Shetty. He says that does China have an advantage on taking control over Bhutan? For sure, China will have an advantage if it captures Bhutan. It can share its borders directly with India even more than how it does today. Okay. Fine. So next we'll discuss the issue of Assam. Here you guys should know कि आसाम अपनी बॉर्डर्स शेयर करता है विथ बांग्लादेश. सो टॉकिंग अबाउट बांग्लादेश, जब भी हम लोग बांग्लादेश की बात करें, व्हेन वी टॉक अबाउट बांग्लादेश, इट्स शेयरिंग इट्स बॉर्डर्स विथ आसाम. बांग्लादेश एज अ कंट्री वॉज फॉर्म्ड इन द ईयर 1970-71. तो तभी बांग्लादेश नाम का ये कंट्री फॉर्म होता है. जब बांग्लादेश नाम का कंट्री फॉर्म हुआ, इट वॉज ऑलरेडी फेसिंग अ लॉट ऑफ इश्यूज, इकोनॉमिक इश्यूज, पॉलिटिकल इश्यूज. तो जो बांग्लादेशी बांग्लादेश में रहना नहीं चाहते थे, वो सारे बांग्लादेशी बांग्लादेश को छोड़ के इंडिया में एंटर हो रहे थे. और इंडिया में भी कहाँ पे एंटर हो रहे थे, तो वो आसाम में एंटर हो रहे थे. अभी वो टाइम पे हम देखते हैं दैट इन द ईयर 1983 आसाम में दो ग्रुप्स थे. There were two groups in Assam. तो आसाम के दो groups कौन से है? एक group का नाम है All Assam Students Union and the second group is Assam Ghanasangram Parishad. So these are the two groups which you can see in Assam. The first group is All Assam Students Union and the second group is Assam Ghanasangram Parishad. Assam Students Union, ये सवाल उठा रहा है आसाम घनसंग्राम परिषद पे, जो एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, कि बांग्लादेश से आए हुए जो लोग हैं वो आसाम में आके इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं, वो आसाम में आके घुस रहे हैं और आसाम में आके सेटल हो रहे हैं. तो इन सारे इमिग्रेंट्स का क्या किया जाए? इनको इंडिया में रखा जाए या वापस इनको अपने देश में भेज दिया जाए? सो हियर व्हाट हैपेंस फाइनली. At this point of time, India had a prime minister, that is Rajiv Gandhi. India ka home minister wo time pe Shankar Rao Chauhan tha. Aur Assam ka jo leader tha, uska naam tha Prafulla Kumar Mahanto. In teenon ke beech mein ye discussion hua ki Bangladesh se aaye huye jitne bhi ye immigrants hai, unko Assam mein hi rehne de. Bangladesh se aaye huye jitne bhi refugees hai, unko Assam mein hi rehne de. क्योंकि लिए बांग्लादेश तो पहले इंडिया का ही हिस्सा था. लेट देम स्टे इन आसाम. मोर देन दैट, उसके बाद इलेक्शंस होते हैं 1986 में आसाम के. आसाम के विधानसभा में, आसाम के लेजिस्लेटिव असेंबली में, वो टाइम पे प्रफुल्ला कुमार महंतो ये इलेक्शंस जीत जाता है और उसके बाद वो आसाम का सबसे पहला फिर चीफ मिनिस्टर बनता है. सो हियर वी सी दैट फाइनली देन देयर वाज पीस बीइंग एस्टैब्लिश्ड इन आसाम. The same goes for Arunachal Pradesh. It was never a state before. NEFA, जो मैंने आपको पहले बनाया था, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन बनाया था. तो आसाम जो था, आसाम को 1972 में रीजन ऑफ राइजिंग सन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि लिए इंडिया का सबसे पहला सनराइज उधर होता है. एंड फाइनली अरुणाचल प्रदेश was considered as the region of rising sun.
because the very first ray of sunlight in India, it comes from Arunachal Pradesh. And on the other hand, we see that as Arunachal Pradesh, it was finally announced as a state. It was finally announced as a state on 20th of February 1987. So Arunachal Pradesh also was not a state before. It was later on announced as the state then. Okay. There is a question which has been asked. It says that who is the Home Minister of India right now? He is none other but Amit Shah. Fine. So I hope you guys have understood till here. We have always tried to bring about progress in the northeastern states of India, whether it's about their industrialization, whether it's about the spread of education and so on. Still we are suffering from many of the northeastern issues, but India every now and then is trying to cope up with it. The next issue which India faces, it's about Naxalism. So what is Naxalism? It's a kind of a terrorist activity. It's a kind of a terrorist groups. Naxalite, ye ek group hota hai, Naxalites ka. Ye ek terrorist kind of a group hai, jo India mein bahut time pehle shuru ho chuka tha. Aaj bhi India is group se bahut sare issues face karta hai. We shall talk about it now into details. Okay? So, there is a place in India, as everybody knows, it's Darjeeling, it's a hill station. So this Darjeeling, it's a district in West Bengal. West Bengal state mein ye ek district aata hai, hill station aata hai, jiska naam Darjeeling hai. Darjeeling ye district mein ek chota sa gaon aata hai, jiska naam hai Naxalbari. To Naxalbari ye jo gaon tha, yahan pe bahut sare farmers rehte the. और ये फार्मर्स को बहुत सारे इश्यूज थे विथ द लैंड होल्डर्स. तो जो बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स थे जिनकी जमीनों पे ये फार्मर्स काम करते थे, जो लेबरर्स काम करते थे, दे हैड अ लॉट ऑफ इश्यूज विद द लैंड होल्डर्स, विद द जमींदार्स एंड सो ऑन. तो ये फार्मर्स और ये जो लैंड लेबरर्स थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने हथियार उठाना शुरू किया, कम्युनिस्ट आइडिया को फॉलो करना शुरू किया, रेड कलर के फ्लैग्स उठाना शुरू किया. ये सारे लैंड ओनर्स को और ये सारे जितने भी दूसरे जमींदार थे, उनसे उनकी जमीनें छीन ली. वहां वहां पे रेड फ्लैग्स वो लोग लगाने लगे. एंड दे अनाउंस्ड दैट दीज लैंड्स नाउ दे बिलोंग टू दीज नक्सलाइट पीपल. सो दिस इज हाउ नक्सलाइट मूवमेंट इट स्टार्टेड अक्रॉस इंडिया. वी सी दैट फार्मर्स दे कॉन्फिस्टिकेटेड द लैंड्स ऑफ द लैंडलॉर्ड्स. And more than that, we see confiscated ka matlab hai chhin liya. Okay, so we see that by now Naxalism has become a very huge issue in India. Iski shuruaat West Bengal se hui thi, Darjeeling area se shuru hui thi. Aaj ke date mein, as you can see on the screen, wo India ke kitne sare hisson mein phaila hua hai. For example, it expands all the way till East Godavari in Andhra Pradesh. It is also there in many of the parts of Vishakhapatnam. It is also there in Adilabad. It is also there in Bastar. So, aisi bahut sari places hai pure India mein. In fact, it is also there at Bhandardara. It is also there at various parts of Chandrapur in Maharashtra. So, ye Naxalite log aaj ke date mein India mein bahut sari jagahon pe phaile hue hai. Unke group ka naam hai People's Liberation Guerrilla Army. So that's the name of their group, and with the name of this group, they spread this Naxalism throughout India. Indian government, Indian army is still trying to fight against these people to slow down their movement, but it takes a hell lot. These people are completely against the Indian government, they are against the Indian constitution, they are against the democracy in India. Ye log apni khud ki sarkar chalate hain apne areas mein jahan jahan pe ye log tainat hai. So Naxalism आज के डेट में ये पूरा एक टेररिस्ट ग्रुप बन चुका है, एंड द कॉन्फ्लिक्ट इज स्टिल गोइंग ऑन विद द इंडियन गवर्नमेंट. सो दैट इज वन ऑफ द इश्यूज व्हिच इंडिया इज फेसिंग आफ्टर 1947. आई होप यू गाइस हैव अंडरस्टूड टिल हियर. फाइन. सो वी शैल. सर आर यू देयर ऑनलाइन? ओके. So we shall continue this lecture for the next time. As of now, you guys can leave then.
Fine. Those who have any doubts, they can for sure post their questions here in the chat box, or you can speak it out. If not, then you guys can leave for this lecture. Ashwarya has asked this question, Miss, what is the meaning of ethnicity? Ethnicity, this word has been derived from the word ethnic. तो एक एथनिक ग्रुप, एक ट्रेडिशनल ग्रुप जो होता है उसको हम एथनिसिटी बोलते हैं, उनका ट्रेडिशनलिटी. ओके, देयर इज अ क्वेश्चन व्हिच हैज बीन आस्क्ड बाय अरमान. ही सेज दैट द नक्सलाइट्स यूज द गुरिल्ला टैक्टिक्स. दे डू नॉट यूज गुरिल्ला टैक्टिक्स क्योंकि आज के डेट में वेपन्स बहुत ही ज्यादा मॉडर्नाइज हो चुके हैं. इवन दे हैव अ लॉट ऑफ टेक्नोलॉजी. So they are not using any guerrilla tactics. Yes, they stay in the jungle areas. They stay in many of the outskirts of the villages and towns and cities. So उसके लिए ये लोग छुप छुप के काम करते हैं. Fine, that is why they are using the word guerrilla over here. Okay. Next, there is another question which has been asked. Tactics का मतलब क्या है? Tricks. Okay, their strategies. Then next, there is what is the meaning of confiscate? Confiscate ka matlab hai chheen lena. Okay. What is the role of external affair minister? He looks after the international issues. Jitne bhi international issues hai, border issues hai, international relations hai. वो काम दाम एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर चलाता है. ओके, ऑटोनॉमी मीन्स व्हाट? ऑटोनॉमी का मतलब है हैविंग अ स्पेशल स्टेटस, यू नो, हैविंग अ सेपरेट स्टेटस विद इन इंडिया. फॉर एग्जाम्पल, से फॉर एग्जाम्पल, आसाम को ऑटोनॉमस स्टेटस दिया गया है. तो ऑटोनॉमस स्टेटस का मतलब क्या हुआ? ऑटोनॉमस स्टेटस का मतलब ये हुआ कि आसाम अपने स्टेट को अपने तरीके से चलाएगा और उसमें इंडिया की सरकार ज्यादा इंटरफियरेंस नहीं करेगी. दैट इज वॉट यू कॉल इट एज ऑटोनॉमस स्टेटस, स्पेशल स्टेटस. ओके, एंड CONTD means continued. The issue of the northeastern state is not completely resolved. No, it has not been completely resolved. In fact, they face a lot of international border issues. Arunachal Pradesh hai, Sikkim hai, itne border issues ko face karta hai कि इनका अभी तक सेटलमेंट हुआ नहीं है. बट यस, वी हैव ट्राइड टू ब्रिंग अ लॉट ऑफ पीस इन दीज एरियाज. नक्सलिज्म, यस, इट्स अ काइंड ऑफ टेररिज्म, अ काइंड ऑफ अ कम्युनिस्ट टेररिज्म टू एन एक्सट्रीम लेवल. रेफ्यूजीज आर दोज पीपल हु हैव रन अवे फ्रॉम वन कंट्री एंड दे आर गोइंग टू द अदर कंट्री. ठीक है, ये दूसरे कंट्री के सिटीजन्स हैं जो किसी और कंट्री में घुस जाते हैं बिना वीजा के, बिना पासपोर्ट के, और उनके पास किसी भी कंट्री का स्टेटस नहीं होता है सिटीजनशिप का. ओके, हु इज द प्रेजेंट एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर? यू कैन गूगल अबाउट इट. ओके, फाइन. सो वील एंड द लेक्चर फॉर टुडे. वील हैव अ डिस्कशन नेक्स्ट टाइम. नाउ बाय बाय. Thank you, ma'am.